बाराबंकी वालों, उस कलुए का रिप्लाई आ गया है। पहले उसकी सुनो, फिर हम अपनी सुनाते हैं। अच्छा, जितने भी तुम बाराबंकी वाले हो, तुम्हारा बीज छापने का बहुत बढ़िया तरीका है। और दीदी तो तुम्हारी रोस्टिंग में मुझसे हार ही चुकी है। दीदी ने अपने भाई को भेजा है और क्या बता रहा है, हमारे जैसे रंगदार वहाँ रिले जाते हैं। तो फिर 2 लाइन सुन। आ गया अगर अपने लखनऊ से काफिला लेके, तो भागे भागे फिरोगे, मत लो उन लखनऊ वालों से टक्कर, वरना शहर छोड़ के भागोगे। बेटा, काफिला कुत्तों का होता है, शेर अकेला ही आता है। और तुमने हमारी बहन को रोस्ट मारा है, तो भाई तो आगे आएगा ही। बेटा, ये जिला बाराबंकी है, यहाँ पे मारने के बाद गलती का पता पूछा जाता है, इसलिए समझा रहे हैं, सुधर जाओ वरना रेल दिया जाएगा। प्यार से समझ जाइए, नहीं तो रेल दिया जाएगा।